Because of the press for coming here, and sorry for getting late. I think the rain has stalled everyone. Hello, Mahesa, how are you? Hello, Apurva and Shashank, who I've traveled with. So anyway, we've all gathered here for a very special afternoon because Alia Bhatt has lent her voice and she's reprised Samjhawa, jo pehle bhi Rahat Saab ne gaya hai Pakistan mein aur bahut bada hit raha hai wahan pe. Aur isliye ye gana bahut unique hai kyunki Alia ne apne andaaz mein gaya hai and she's given a very youthful and soulful touch to this song because obviously you can't compare to Rahat Saab, but she's done it in her own version. Also, there's never been a female who's done this. So, कहते हैं ना जब तानसेन गाता है तो फिर बारिश होती है, या आलिया ने गाना शुरू नहीं किया और बारिश शुरू हो गई इधर, तो यही है उनकी आवाज़ की पावर. वो पीछे इधर छुप के मुझे गालियाँ दे रही है. इसके पहले कि हम शुरू करें, क्योंकि गाने का माहौल है, मैं अपने डायरेक्टर शशांक खेतान को ऊपर स्टेज पर बुलाना चाहता हूँ जो फरहान अख्तर की आवाज़ में आपके लिए गाएंगे. सीरियसली, यू हैव टू कम. We have to promote the film. This is very wrong. Only actors have to do. Come on, Shashank. Before you hear Alia's good voice, we should make you hear this voice. And even I'll sing a small song for you. But before that, what do you want to do? Okay. I love Farhan Akhtar, by the way. So I hope. Meri laundry ka ek bill, ek aadhi padhi novel, ta-ra, na, na, ta-ra, na, na. Ek ladki ka phone number, mere kaam ka ek paper, ta-ra, na, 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 ta-ra, na. Okay, wait. Before we go, we both will sing one duet for you. Which was the song you were singing in the car? Okay. Sawan ka mahina, पवन करे शोर. अरे शोर नहीं, शोर. सावन का महीना, पवन करे शोर. जियारर घूमे ऐसे जैसे मनवाना चे मोर. वो आता है बाद में. ओके, एनीवे, वी वर जस्ट फूलिंग अराउंड विद यू, बट टू कमिंग टू द मेन पॉइंट ऑफ द इवनिंग, इट्स मिस आलिया भट्ट who's going to sing live for y'all, so you'll know what this whole hype is about, whether she's even worth it or no. Her father's also come here to support her, who I'm getting very nervous talking near, so I'm just going to call her on stage right now. Alia Bhatt, ladies and gentlemen. Pehle to, I'm not singing with any background music or any minus behind me, kyunki main prove karna chahti hu ki maine hi gaya hai. Nobody can say कि ऑटो ट्यून किया है, ये किया है, वो किया है, somebody else is singing fake कर रहे हैं और. So this is the first time I'm singing for the press like this. गाती हूँ हमेशा बाथरूम में और, but anyway, I'll just. पहले तो I'm dedicating the song to Varun. पापा के सामने ऐसे बोल रही हो? पापा cool है. Luckily the you know you can't see anything, so I can't see my head, sir. I'm feeling fine. मैं तनु समझावा के ना तेरे बिना लगता जी. मैं तनु समझावा के ना तेरे बिना लगता जी. तू की जाने प्यार मेरा, मैं करूं इंतजार हार तेरा. तू दे तू यू जान मेरी, मैं तेनु समझावा कि ना तेरे बिना लगता जी. वे चंगा नहीं हो कीता भी बार, वे चंगा नहीं हो कीता बीबा, दिल मेरा तोड़ के. वे बड़ा पछताया खा, वे बड़ा पछताया खा, नाल तेरे जोड़ के.
Yes. Once more. थोड़ा और गाओ. मेरे दिल ने चुन लिया ने तेरे दिल दिया रहा तू जो मेरे नाल तुरे ता तुर पे मेरी आसा जीना मेरा है उन्हें तेरा की मैं करा तू कर एतबार मेरा मैं करूँ इंतजार हार तेरा तू दिल तू यू जान मेरी अच्छा आप लोगों का पता नहीं पर मैं तो समझ गया. अभी जो मैंने रिकॉर्ड किया है वो सुने पहले. अभी क्या ओके रेडी बजाओ. Just so you know, in the film, आवाज इनकी होने वाली है, but lip sync मैं कर रहा हूँ. नहीं, but आप लोगों को कैसा लगा? Genuinely बताइए. Superb. RJ Alok. हाँ? Superb. आप ही मेरे audience हो. हमारे photos तो खींचोगे ना? आपको अच्छा लगा तो मैं happy. Stop it. This is not the. It's an inside joke between us. It's not an inside joke. Everybody, it's all outside. Mahesh sir, I just want to ask you, isn't she dressed like Juhi Chawla from Hame Rahi Pyar Ke? She looks like Preeti. I took off the hat. She's trying this hat today and she's going on saying, how do you like my hat? I'm inspired by Dhoom. Come on, host. Take host, over. Haan, sorry, I'm host too. So, kya karu main? No, basically, jab hum log ne ye gaana purchase kiya tha, kharida tha hum logon ne, to we knew that we have a lot of pressure to live up to. Because Raj sahab ne jis tarike se bahut khoobsurati se ye gaana gaya hai. फिर हम लोग ने अरिजीत सिंह के आवाज में गाया और वी गॉट अ ब्रिलियंट रिस्पॉन्स. बट करण फेल्ट दैट दिस सॉन्ग नीडेड टू बी रिप्राइज्ड बट इन अ फीमेल वॉइस, क्योंकि ये गाना कभी फीमेल वॉइस में कभी किसी ने गाया नहीं है. एंड देयर इज अ रीजन टू दैट बिकॉज ये जो इसका जो पिच है, आई बीन टोल्ड, इज अ वेरी वेरी हाई पिच एंड मोस्ट फीमेल्स उनकी वॉइस स्क्वीकी साउंड करती है, डिफरेंट.
So I think that's why when you got this song, why did you decide to sing it in a different pitch? I mean, tone-wise? I think idea tha ki isko thoda western kare, you know, try to make it a little more like jazz. Like, you know, that just say when you're sitting and you're jamming, you know, like a Coke studio kind of vibe, little bit. Like a little feel of like very random, just say main apne room mein baithi aur ga rahi hu, you know. So I sang it, and actually jis din mein humne ye record kiya tha, my voice was not very nice. We were promoting, to aawaz thaki hui thi. तो पापा ने एक्चुअली आज कहा यू शुड ड्रिंक लॉट्स ऑफ कोल्ड थिंग्स क्योंकि जब आवाज थकी है यू साउंड नाइस. डिड यू डू दैट? नो. ऑल्सो टेल मी, यू नो, लाइक एक्टर्स व्हेनेवर वी गेट अ रोल और व्हेनेवर वी डू समथिंग, वी डू अ लॉट ऑफ रिसर्च और वी ट्राई, वी गेट इंस्पायर्ड बाय समवेयर, समवन, समथिंग. सो व्हेन यू गॉट दिस सॉन्ग एंड यू हैड टू सिंग, आई रिमेंबर करण एंड शशांक बोथ टेलिंग यू दैट डोंट स्टिक टू राहत साहब्स वर्जन, सिंग इट इन योर ओन वे. बट डिड यू हैव एनी रेफरेंस वेदर वेस्टर्न और इंडियन इन अ वे, लाइक जस्ट एज द वे यू वॉन्टेड योर वॉइस for people to hear it, any kind of influence or anything? I've listened to a lot of music, so it can be like, it can be Beyonce, it can be Miley, it can be Priyanka Chopra, it can be Sunidhi Chauhan, it can be anybody. But whenever I sing it for myself is when it can sound different. So even when I was singing, I was like, main aise kar rahi thi, aise ga rahi thi. So ask Shashank also, jab bhi मैं एनी अबाउट ट्राई टू सिंग नाइसली, बहुत खराब साउंड होता था. जब मैं ऐसे होती थी और ऐसे गाना गाती थी फिर अच्छा होता था. देन अ नाइस टेक यूज्ड टू कम. इट्स अ बिट स्ट्रेंज बिकॉज़ आई डोंट नो हाउ मेनी पीपल हैव हर्ड रैकिंग बॉल बाय माइली, बट आई फाउंड दैट पावर एट लीस्ट इन योर वॉइस व्हेन आई हर्ड रैकिंग बॉल एंड आई हर्ड दिस. ओके, नाउ वी लास्ट मीडिया, एनी एनी क्वेश्चंस फ्रॉम द मीडिया? द पोडियम इज ओपन फॉर यू टू आस्क एंड माइक कैन बी पास्ड अराउंड. प्रीटी गुड. It, I think music, हमारी विशेष रूप के सारे सॉन्ग क्यों हिट होते हैं? Obviously as a year, right? So I think it runs in the family. Music is something that I feel my whole family enjoys thoroughly. Dad भी बहुत अच्छा गाते हैं. He won't sing for you, but me and she actually keep having a bet. जब भी कोई गाना निकलता है ऐसे, I ask Alia, what do you feel? This song will be a hit or a flop or whatever. And many times she goes wrong also. And that's why I tell her that she has no input in Vishesh film success. If at all you had to sing this for the opposite sex, who would it be? Barring Varun. If I had to sing it for anybody else, abhi how many people can I sing one beautiful song for? My dad. You dula rahe ho ladki ko. My dad. Okay. Training ki hai kya ya riyaz karti ho? Nahi, riyaz nahi karti hu. Training bhi nahi ki hai. School mein I used to sing in the choir. Oh. Aliya, same thing, you know. अगर अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो ऑफकोर्स आई वुड लव टू सिंग. मुझे बहुत मजा आता है गाना गाने में. बट मैं डेफिनेटली आई वुड लाइक टू टेक सिंगिंग फॉरवर्ड. मैं सिर्फ फिल्मों में नहीं गाना चाहूंगी. आई लाइक टू वन डे हैव एन एल्बम ऑफ माय ओन. सिंगर्स की छुट्टी नहीं करूंगी, बट सिंग आई डोंट नो, आई जस्ट वांट टू सिंग, आई लव इट. अलिया, सेम टाइम लाइक क्या विशेष फिल्म से कभी, विशेष कंपनी से कभी गाते हुए सुनेंगे आपके मुझे? पापा अंधेरों में ही ठीक है. नहीं, देखिए, मैं अक्सर आलिया के किसी इवेंट में जाता नहीं, मैं अपने खुद के इवेंट में नहीं जाता, मगर मैं इसलिए आया क्योंकि दो रोज पहले दिल्ली से टेक ऑफ करने से पहले आलिया ने मुझे कहा कि पापा एक गाना भेज रही हूं मैं आपको, जरा आप सुन लें, अपनी ओपिनियन दे दें. और फिर फोन बंद हो गया, फिर मैं गाने का इंतजार करता रहा, गाना आया नहीं. मैं वेट करता रहा, फिर नहीं आया. तो मैंने कहा क्या हो गया आलिया? तो आलिया ने कहा कि बाबा अभी यहां की जो नेटवर्क की जिम्मेदारी मेरी नहीं, मैंने भेज दिया. और फिर फाइनली गाना आया. मैंने अपने ईयर प्लग लगा के गाना जब सुना तो मेरे आंखों में आंसू आ गए, जिस तरह उसके आंखों में आंसू आ गए थे गाते वक्त. एक बात समझ में आई कि जब बात दिल से निकलती है दिल तक पहुंचती है. पूरे जिस्म से गाया है इसने. यही अदा थी नूर जहां की, यही अदा थी किशोर दा की. इसका नहीं ट्रेंड होना ही इसकी खासियत है. मुझे तो एक डर है कि कहीं इसको लोग गुमराह ना कर दें, ट्रेनिंग स्कूल में ना भेज दें, क्योंकि ये
ये तराशा हुआ हीरा नहीं है, ये हीरा वाइल्ड है, ये ऐसे ही जंगल का एक फूल है, इसकी खूबसूरती ऐसी ही है, इसको ऐसे ही रहने दो। तो मैं इसको दूर से देखता रहूंगा, इसकी दुकान नहीं बनाऊंगा, बस इसको देखकर कुदरत को 10 बार सलाम करूंगा और कुछ नहीं। भट्ट साहब स्टेज में आइए, भट्ट साहब आपसे बहुत सारी बातें करेंगे। भट्ट साहब आलिया सेम टाइम यू नो लाइक कब इंतजार करेंगे भट्ट साहब आपको ट्रीट करें? भट्ट साहब एक्सटिंक्ट वॉल्केनो है, जितनी जल्दी ये लोग समझ ले उतनी जल्दी ये क्वेश्चन बंद होने वाले हैं। भट्ट साहब नहीं क्रैक करने वाले, बट डेफिनेटली वो मेरे लिए एक स्क्रिप्ट लिखने वाले, अवार्ड विनिंग वाला परफॉर्मेंस स्क्रिप्ट लिखने वाले हैं। मैंने ये उनसे प्रॉमिस करवाया है, ही इज प्रॉमिस मी इज गोना राइट मी स्क्रिप्ट, तो वो होगा, अच्छी तरह से होगा, पर होगा। मैं कब गाने वाला हूं? वरुण ने रैप किया है। मैं गाऊंगा नहीं, मैं लिप सिंक बहुत अच्छी तरह करता हूं, तो अगर आलिया गाएगी मैं लिपसिंग करके आपको दिखा सकता हूँ। कौन सा गाना? यही गाना, मैं बहुत अच्छी तरह बेखूबी निभाऊंगा। बॉय गाना ना, बॉय गर्ल क्या होता है, एक्टर को कैरेक्टर में घुसना पड़ता है। ओके मैं तेनु समझावा की ना तेरे बिना लग ताजी breathing. I can't stop breathing, man. Sing. I mean, character, Alia, stop it. Tu ki jaane pyaar mera, main karu intezaar aar tera. Arey jumme ki raat hai. Down, down, down. तो देखिए आप मुझे किसी भी जोन में भेजोगे मैं चला जाऊंगा, मैं काफी नंगा एक्टर हूँ, एंड आई मीन दैट लिटरली विदाउट एनी पन। आलिया बात की जाए आपके सक्सेस की, तो काफी लोग आपको पसंद कर रहे हैं, मीडिया पसंद कर रहा है, आपके फिल्में अच्छी हो रही हैं, ऐसा ही हो रहा है श्रद्धा कपूर के साथ, बट एक डिफरेंस है जो आपको ये लोग बताएंगे। जी आलिया, तो क्या कहते हैं कि सक्सेस को संभालना भी आना चाहिए, और किस तरह आप मेंटेन करती हैं इस चीज को कि लोग आपको आगे भी पसंद करते रहें? आई डोंट फील कि हमें किसी और के बारे में कमेंट करना चाहिए, और आई डोंट वॉन्ट टू मेक दिस इन टू यू नो नेगेटिव काइंड ऑफ थिंग। मैं बहुत खुश हूँ आज, बट टू आंसर योर क्वेश्चन, मेरे पास दो लोग हैं यहाँ पे आपके सामने जो मुझे जोर का थप्पड़ मारेंगे अगर कोई भी सक्सेस, जोर का ऐसे ना, कोई भी सक्सेस का कुछ भी हो, आई हैव टू पीपल विच मेनी पीपल टू स्लैप मी एंड टेल मी आलिया यूर अ नोबडी, यूर अ लूजर, वर्क हार्डर, सिट हियर। सो वो हमेशा होगा मेरे लिए, बट success has not gone into your head. I don't think I've achieved much success yet, to be very honest. Thoda bahut, but not much. You're being modest. No, I'm not being modest. I mean, but you're very grounded. Is the reason because you belong to the Bollywood family? I think it doesn't matter who you belong to, which family. I feel it's the experience, the people around you who give you, you know, advice and tell you how to behave. It's very easy. My father told me that a person who's tasted success once should be treated like a bomb blast victim. After 2 states being 100 crores, I think I was not treated like a bomb blast victim. So maybe you feel like you've not really done much in life. And I'm happy with the place that I am right now, but I'm not feeling like, oh, maine ek kar diya hai, ek kar diya. That feeling doesn't come. And I hope it never comes, because then I'll continue to do better work. अलिया सेम क्वेश्चन, कोई भी स्क्रिप्ट आता है सबसे पहले कौन चूज करता है, आप चूज करते हैं या भट्ट साहब आपको हेल्प करता है? नहीं, भट्ट साहब नहीं होते उसमें, मैं ही चूज करती हूं। वरुण सेम थिंग यू? हां, मैं ही चूज करता हूं। डैड की तरफ से कोई अपॉर्चुनिटी यू नो? नहीं, वो ऑब्वियसली वो बोलते हैं अपने अंदाज में कि किस तरीके के, सी माय फादर डजंट लाइक, आई मीन एज अ ह्यूमन बीइंग ही डजंट लाइक सैडनेस, इफ ही सीज सैडनेस अराउंड हिम वो छुप जाता है। He really doesn't like it. Like even jab unki mother terminal thi and she was in the hospital, he was not being able to go to just see her, because that's one thing in life which he cannot see.
So he always tells me just to spread wherever I go. And he says that do films that can... That's his personality and that's his vibe. So I think he's very happy. So he's very happy that I'm doing a film like Humpty Sharma. Because in this picture, mein, matlab, ek modern day family film hai, jahan hasi hai, rona hai, end mein ek achha message hai, and it's a very universal film. We are not alienating any audience. Hum log sabko invite kar rahe is picture ke liye. बहुत सारे गाने हैं ऐसे. अब सलमान खान ने अभी गाना गाया, मुझे वो सॉन्ग, उनका आवाज बहुत बहुत ज्यादा पसंद है, उनकी आवाज बहुत ज्यादा पसंद है. आई डोंट नो दिस लिरिक्स. ओके आलिया, जैसे सक्सेस की बात हो रही थी, तो अल्टीमेट सक्सेस क्या है आपके लिए? किस चीज को लेकर आप फाइनली अल्टीमेट सक्सेस कहेंगे उस चीज को, कोई फिल्म या कभी? आई डोंट थिंक आई एंड आई होप कि मैं कभी ऐसा फील ना करूँ कि मैंने अभी अल्टीमेट कर दिया, मैं खुश हूँ. ऐसे स्टेज पे अगर मैं पहुँचूंगी तो फिर मेरा डाउनफॉल शुरू हो जाएगा. देन आई फील लाइक आई नो इट ऑल. बट एक दो चीज़ें हैं जो आई वॉन्ट टू डू. जैसे मुझे अपनी मम्मी के लिए लंदन में घर लेना है. मुझे, मैं चाहती हूँ ऑल ओवर इंडिया जितनी भी शादी ब्यूटी पार्लर हो ना उस पर मेरा पिक्चर हो. यू नो दी स्मॉल स्मॉल थिंग्स विच आई फील कि मुझे करना है लाइफ में. उसमें से ये एक है. तुम आए तो आया मुझे याद, गली में अचानक ला, जाने कितने दिनों के बाद, गली में अचानक ला, जाने कितने दिनों के बाद, गली में अचानक ला, गली में अचानक ला. फेवरेट, माय फेवरेट मूवी. ओके हाँ, थैंक यू ऑल फॉर कमिंग. बस यही कहना चाहते, पता है बारिश थी एंड और भीगे भीगे आए हो, बट रोमांस का माहौल है तो आप ये गाना पूरा दिन सुनिए जलेबी खाके. ये गाना देखने के बाद एक और गाना याद आया, जुम्मे के दिन किया चुम्मे का वादा. कहा था ना मैंने ये सवाल आएगा. कहा था मैंने ये इससे कहा था कि